गाइस यार आज मैं रामू काका की दुकान से एक बिस्कुट वाला एक कुरकुरे का पैकेट लाया गाइस, जिसके ऊपर कई तरह तरह के बिस्किट बने हुए थे गाइस, जो अलग अलग फ्लेवर में थे और ये देखने में काफी बढ़िया और हेवी सा भी लग रहा था। तो गाइस चलिए इसे बिना देरी करते हुए इसे खोल के देखते हैं इसमें से क्या निकलता है। लेकिन ये देखने से पहले आप अगर एक अच्छे बच्चे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप नहीं करोगे तो मैं समझूंगा आप एक गंदे बच्चे हो। और 3+4 कितना होता है कमेंट में जरूर बताएं। तो चलिए गाइस इसे देखते हैं इसमें से क्या निकलता है। तो गाइस यार इसमें से तो काफी बढ़िया सा एक बटर वाला बिस्किट निकला, जो खाने में काफी बढ़िया और स्वादिष्ट लगता है।